ट्रैक्टर सेल्फ स्टार्ट करते हैं तो ट्रैक्टर सेल्फ स्टार्ट कैसे होता है? डीजल इंजन होता है, खेत में देखा होगा आप सभी ने, हैंडल से ऐसे स्टार्ट होता है डीजल इंजन। खेत में किसान लोग पानी लगाते हैं जी जी। तो वो डीजल इंजन स्टार्ट कैसे होता है? ग्लाइडर जब सर के ऊपर से गुजरता है, ग्लाइडर रेलगाड़ी पटरी के ऊपर चल पड़ती है, पटरी से आवाजें आती हैं, ढीले पटरी पर चलते बाद उसके बाद फिर एक पुल के ऊपर से गुजरती है, पुल की आवाज आती है, फिर